नमस्कार ओडिशा सीवियर साइक्लोन बा भीषण बात्या मोन्था को लेकिन वर्तमान जहाँ किसी बड़ अपडेट आसूची आउ मात्र 2 घंटा मध्य साइक्लोन मोन्था बा बात्या मोन्था लैंडफॉल करिवो जहार प्रभाव आपण माने काकिनाडा आंध्र प्रदेश तो छाड़ू आम ओडिशा रे मध्य देखा पाउथे भीषण वर्षा सहित पवन बेग खूब अधिक मात्रा बढ़ी विभिन्न एरिया मानक लैंडस्लाइड बा भूस्खलन विभिन्न एरिया मानक शताधिक गछ गड़ा विभिन्न एरिया मानक कौटी टेलीफोन खुंटी तो कौटी बिजली बत्ती खुंटी तो कौटी होर्डिंग भांगिकी गड़ा सहित किसी दुर्बल पोल भाषिबार सूचना आसूची सहित किसी कच्चा घर माटी घर भांगिबार सूचना आसूची सहित आगक आहरी बहुत किसी सूचना आसो कौटी कौन क्षयक्षति किंतु जानिकी रखु विभिन्न एरिया मानक जलबंदी परिस्थिति सृष्टि है आगक परिस्थिति आहरी भयंकर ये लैंडफॉल कलापर ए बात्याटी आम ओडिशा आड़ को गति कर स्पेशली दक्षिण ओडिशा देकी ताहा जीव कुआड़े कि ना छत्तीसगढ़ आड़ को जीव दक्षिण ओडिशा मालकानगिरी बालीमेला डैम देकी ताहा जीव कुआड़े कि छत्तीसगढ़ आड़ को जीव सेतेबेले पवन परिमाण खूब अधिक मात्रा बढ़िबो। गस्टिंग विंड आम ओडिशा रे पाखापाखि 80 किलोमीटर बेगर गस्टिंग विंड बा झटका पवन बेग रहिबो जेहेतु बात्याटी स्थल भाग में बुलिबो ताहा आहुरी बहु क्षयक्षति करिवार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। केवल दक्षिण ओडिशा नुहे उत्तर ओडिशा उपकूल ओडिशा आउ आभ्यंतर ओडिशार जिला मानक ढो ढो प्रबल वर्षा जारी रही। वर्षा सहित पवन बेग लगिक रही। भद्रक बालेश्वर जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गजपति गंजाम सहित एपटे आपणकर केन्दुझर मयूरभंज सबु जिला मानक वर्तमान वर्षा सहित पवन बेग बढ़ुची। अलरेडी गजपति गंजाम जिले में 200 मिलीमीटर ऊर्ध्व वर्षा रेकर्ड हो सारी। आगक आहरी वर्षार परिमाण खूब अधिक मात्रा बढ़ बहु गुड़िए डैम्र गेट गुड़िक खोल जाइए। आगक आहरी डैम्र गेट गुड़िक खोल जापे कारण लगाण वर्षा प्रबल वर्षा लगिक रही। केवल आज नुहे आसंता काली परदिन 3 दिन पर्यंत एमती लगाण वर्षा लगिक बड़ बन्यार आशंका रही। भूस्खलन सूचना आसला। एनडीआरएफ ओड्राफ अग्निशम विभाग कर्मचारी विभिन्न स्थान मानक मुतयन कर इभाकुएट करके जनसाधारण को सुरक्षित स्थान को अणा सारी। एवं जो मैंने फसी जाइए तुरंत हेल्पलाइन नंबर आपने कंटाक्ट करूँ। सहित सरकार द्वारा कर साइक्लोन सेंटर को पलि आसतु। स्कूल कॉलेजेस जोड़ा बात्या आश्रयस्थल भाव व्यवहार कर पलि आसतु ना बात्या आश्रयस्थल जो अच्छी समुद्र उपकूल जिला मानक पाखापाखि एरिया मानक विपद संकुल स्थान मानक रोते निहाती सेठी पलि आसतु। आउ जानिकी रखु पंचायत लेवल सबुजाक व्यवस्था सबुजाक उच्च अधस्थ अधिकारी ग्राउंड जीरो रही संपूर्ण स्थिति को नजर रखी तुरंत पदक्षेप नापी परामर्श दि जाता। सहित बात्या आश्रयस्थल गुड़िक रंधा खाद्य अलरेडी आरंभ हो सारी। सुखिला खाद्य पर्याप्त मात्रा में मौजूद रखा पानी जलर व्यवस्था औषधर व्यवस्था बिजुली बत्तीर व्यवस्था संपूर्ण रूपे सुचारू रूपे अब्याहत रखापी परामर्श दि जाइए। आफ्टर साइक्लोन इफेक्ट बात्या पर जहाँ भी क्षयक्षति हम ताकू जमी सबुजाक नर्मालाइज तुरंत कर त्वरान्वित पदक्षेप नापी अधिकारी सूचना दि जाइए। एनडीआरएफ ओड्राफ टीम मानक सूचना दि जाइए। गछ गड़ा माने तुरंत रास्ता उपर गछ क्लीयर करूँ। सहित बिजुली खंटी गड़ा माने तुरंत पुनरुद्धार करूँ। 24 आवर पानी जल जमी बंद न रही निर्देश दि जा सारी। जीरो कैजुअलिटीज जनकर जमी मूल्यवान जीवन हानि न हो से सबुजाक अधिकारी मानक निर्देश रही। समस्त जमी जीरो कैजुअलिटीज मिशन सक्सेस कराइबे जनकर मूल्यवान जीवन जमी हानि न हो। केवल जनसाधारण मान नुहे जनसाधारण मान सहित गोरु गाई हूँ गृहपालित पशु हूँ कि बुलाटिया पशु हूँ समस्त जीवन मूल्यवान समस्त जमी सुरक्षित स्थान रे से गुरुतर सहित उचित पदक्षेप नापी अधिकारी मानक कर्मचारी मानक सरकारी कर्मचारी मानक निर्देश रही। एनडीआरएफ ओड्राफ एवं अग्निशम विभाग कर्मचारी मानक निर्देश रही। जनसाधारण मानक भयभीत न होगापी आतंकित न होगापी परामर्श दि जाइए। सुरक्षित स्थान में रुहतु जानिकी रखु असुरक्षित स्थान में रुहतु ना कच्चा घर माटी घरे आपण मैंने रुहतु ना दुर्बल पक्का घरे रुहतु ना कि आपण मैंने गछ मूल कौटी रुहतु ना तुरंत आपण मैंने बात्या आश्रयस्थल गुड़िक पलि आसतु सुरक्षित स्थान को पलि आसतु। कारण वर्षा पवन द्वारा भीषण वर्षा पवन बेग बढ़िया द्वारा बहु एरिया मानक गछ गड़ा आगक बहु एरिया मानक गछ गड़ कच्चा घर माटी घर संपूर्ण भुशुड़ी पारे कच्चा रास्ता माटी रास्ता संपूर्ण धोई पारे दुर्बल पोल भासी पारे सहित विभिन्न एरिया मानक लैंडस्लाइड भूस्खलन हो पारे से आपण मैंने निहाती अलर्ट रुहतु तुरंत सुरक्षित स्थान को पलि आसतु। बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गजपति गंजाम अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगढ़ बौद्ध बलांगीर सोनपुर संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ झारसुगुड़ा जो जिला मानक रोते आपण मैंने निहाती अलर्ट रहिबे निहाती सतर्क सचेतन रहिबे। आउ किछि घंटा मध्य जेतेबेले लैंडफॉल करिवो आउ को जिला मानक केते प्रबल वर्षा पवन बेग बढ़िबो को जिला मानक आहुरी क्षयक्षति अधिक रहिबार संभावना रहिबो। जहाँ भी किछि लेटेस्ट अपडेट आसिबो आछन किछि घंटा मध्य से वीडियो अपलोड कर देबी तुरंत आपण मानक पाखरे पहुंची जिवो। केमिति चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखरे आछुवा घंटी
कले तुरंत आपण पाखे जाकि से वीडियो पहुँची वीडियो भल लगे बहु मात्रा रेकर्ड संख्यक शेयर करूँ कारण आपण आम मानकर गोटे वीडियो शेयर निश्चित क्या ना क्या ए बड़ बात्यार सुरक्षा जगह पारे निश्चित क्या ना क्या सचेतन कराई पारे जीरो काजुआलिटी मिशन को सक्सेस कराई पारे बहु अड़िया वीडियो मैंने भाइराल कर गोटे भल वीडियो समस्त काम आसला भाई वीडियो बहु मात्रा वीडियो को समस्त पाखक व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक माध्यम शेयर करेंगे सहित छोटिया एक्टिविटी देवाई भूलें जय जगन्नाथ वंदे मातरम।